बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसलम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसलम اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد سلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال
सईदिना मोहम्मद बारिक वसलम अल्लाहुम्मा सईदिना मोहम्मद सईदिना मोहम्मद बारिक वसलम اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم ایک بار بھی اگر زبان سے درود شریف نکل جائے نا تو خوش ہو جاؤ कि तुम्हारा बचत हो गया, तुम्हारा बैलेंस बन गया, तुम्हारा जो है असेट हो गया, तुम्हारा जो है क्या बोलते हैं तुम्हारी दौलत बढ़ गई। अब पढ़ दिए हम कबूल है या नहीं कबूल, एक बार भी अगर पढ़ लिया इंशाअल्लाह पढ़ लेने का सवाब तो उसे ज़रूर है। अब वो दिल से पढ़ेगा तो और ज़्यादा उसके दर्जात बुलंद होते रहेंगे, उसका मकाम बढ़ेगा, उसकी फजीलत बढ़ती जाएगी। मगर दरूद शरीफ का पढ़ना, ज़बान से उसका निकलना जो है कैसी भी हालत में हो, मतलब तुम जो है पूरी तवज्जो से नहीं पढ़े कैसी भी हालत से, मतलब ऐसा नहीं कि जो है नाचते हुए गड़बड़ करते हुए, ऐसे नहीं, अदब के साथ, या तुम्हारी तवज्जो किसी और तरफ है मगर तुम दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं तो वो दरूद पढ़ना तुम्हारा बेकार नहीं होता। याद रखो, वो एक बार भी अगर निकल गया तो वो कभी ज़ाया नहीं होता। याद रखो, रिवायतों में आया, मैंने कई बार आपसे कहा भी था कि एक आदमी ऐसा आएगा हशर में जिसके नामे आमाल में कुछ नहीं होगा, उसके अमल कोई अमल नहीं, दोज़ख को ले जाने का हुक्म दिया जाएगा, उसको ले जाओ दोज़ख में। ये रोने लगेगा, तड़पेगा, रोएगा, चीखेगा, तो फरिश्ते कहेंगे क्यों रोता है, वक्त हो गया ख़त्म, चलो तुम दोज़ख की तरफ जाओ। तो ये कहेगा रोने तो दो, कुछ रो लेने दो, मुझे रोने की भी छूट नहीं, मैं थोड़ा रो लेता हूँ, मैं कुछ तड़प जाता हूँ, तड़पता हूँ, मैं रोऊंगा, रोने दो, मुझे रोना चाहता हूँ। तो फरिश्ते कहेंगे कि रोने का वक्त ख़त्म हो गया, अब तुमको जाकर झोंकने का वक्त है दोज़ख में, चलो जाओ। तो फिर फरिश्तों में ही किसी कोई एक फरिश्ता कहेगा, देख अब कोई तुझे बचाने वाला नहीं, आमाल पूरे तेरे खाली हैं, हाँ एक हल्की सी जो है उम्मीद की किरण है वो ये कि उस मजमे में जो एक आखा जो मौजूद है, वहाँ एक जो सरकार है, सबका सरदार जो मौजूद है, अगर वो चाहे, क्योंकि उसकी चलती है, उसकी चलती है, अल्लाह सुनता है उसकी, लिहाजा कहा कि देखो वो अगर चाहे तो बिगड़ी बन जाएगी, तो ये चीखने लगेगा, अगिसनी या रसूल अल्लाह, सरकार मेरी मदद फरमाइए। ग़ुलाम की आवाज़ सुने और आखा खामोश रहे, हो कैसे सकता है, जानवरों की पुकार पर जो है उसका जवाब देने वाला आखा, दरिंदों की जो है बहाइम की जो है का सवाल के सवाल का जवाब देने वाला आखा, लकड़े की पुकार सुनने वाला मेरा आखा, हम लकड़ा देखते हैं क्या कहते हैं, कुछ तरस खाते हैं उस पर, लकड़ा है जलाओ उसको, लकड़ा है काट दो उसको, लकड़ा है तोड़ के टुकड़े बना दो उसको, लकड़े को कोई संपत्ति करता पाप, उसको फिक्र करो लकड़ा है इसको, कुछ कोई करता, खड़ावा बना देते हैं, लकड़ा है दीवार दरवाज़ा बना दो, लकड़ा है काट दो, हज़ार बार काटते हैं उसको, कोई रोता लकड़ा कट रहा है मगर ये कौन है, ये मार सलना का इल्ला रहमतुल आलमीन, महबूब हमने आपको रहमत बना के भेजा आलमीन के लिए रहमत, लकड़ा है लकड़ा रो रहा है, खजूर का तना मस्जिद नबवी में जो है उसको जो है नसब किया गया था, उगाड़ दिया गया था, उस पे आका टेका लेके बयान करते थे, एक बार का हटना ही था, रोने लगा, लकड़े के रोने की
फिक्र करने वाला आका, लकड़े को रोने से बाज रखने वाला आका, उम्मती जब पुकारे तो कैसे वो खामोश हो जाएंगे। तशरीफ़ लाते हैं, कहा कि क्या हो गया, क्यों रो रहा है मेरा उम्मती, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या क्या आफत आई तुझ पे। कहा कि आका दोज़ख़ को जाना है मुझे, मैं तुम्हारा उम्मती हूँ, मुझे दोज़ख़ जाना है। बोले हुआ क्या, फरिश्तों से कहते हैं कि छोड़ दो इसको। फरिश्तों ने कहा इसका नामा पूरा जो है सियाह है, खाली है, अभी ये दोज़ख़ के लायक है, इसको ले जा रहे हैं, मुस्तहिक़ दोज़ख़ है, इसको दोज़ख़ को ले जाना है। तो हुजूर ने अपने नज़दीक अपने पास एक थैली होगी, कीसा होगा, एक जंबील होगी, किसे किसे बैजा कहते हैं, वो नूरानी थैली होगी, उस थैली से जो है कुछ तलाश करके निकालेंगे और एक पुर्जा जो है वो तराजू में रख देंगे, मीज़ान जो होगा उसमें एक पुर्जा रख देंगे, पुर्जा को तो चिन्ना टुंडू बहुत छोटा सा कंडिकुड़ो तेरी दिल अंदमारी कड़े में अरे रखना ही था, बुलंद हो गया। तो बोले हो गया आप कम जाओ जाओ चलो, अब ये कहाँ से खामोश होता है, अब पकड़ लिया, इतना मदद करने वाला क्या ये नहीं करेगा, आका आका एक बात बताओ क्या क्या है, अरे जाओ जाओ अंदर जाओ। आका आगे बढ़ गए, ये जाएगा इसको जन्नत की तरफ, अब फरिश्ते जो फरिश्ते उसको ले जा रहे थे, अब जन्नत को ले जाने वाले फरिश्ते आ गए, बोले चलो इसको इधर ले जाएंगे, जन्नत की तरफ जा रहा है। हाँ फिर देखा कि जन्नत की फाटक पर रास्ते दरवाजे के पास जो है आका ठहरे हुए हैं, लोग आपको जो है घेरे हुए, हुजूम मजमा है, इसमें जो है सबका मुनिस गम का खम गम खार, हर एक की फिक्र करने वाला, हर एक के दुख का जो है मदावा, हर एक की तरफ का इलाज, कमली वाला खड़ा हुआ है, ये दौड़ के कदमों से लिपट जाएगा और कहेगा आका एक बात पूछ, अरे क्या पूछता है, फिर चला जा, जान बची लाखों पाए, अरे भाई जब मैं बच गया दोज़ख़ से जा तो सही, नहीं वो आपने क्या रखा उसमें बताइए, आपने क्या रखा उसमें बताइए, समझ में आया। हाँ तब आका फरमाएंगे मियाँ जिंदगी में एक बार तूने बे इरादा, इरादे के साथ भी नहीं, किसी ख्याल नीयत के साथ नहीं, ऐसे ही जबान से तेरे एक मर्तबा मुझ पे दरूद निकल गया था, बिला खज़्द इरादा, इरादा नहीं किया तू, और तेरा कोई प्लान नहीं था पढ़ने का, कोई मजलिस नहीं थी, कुछ नहीं था, सब दरूद पढ़ रहे, तेरे ज़बान पे भी दरूद आ गया, दरूद आ गया, वो दरूद मेरे पास मौजूद था, मैंने उस दरूद को वहां रख दिया, मैंने उस दरूद को वहां रख दिया, सामने समझ में रख दिया अल्लाह, तो कहा कि जो है बस वही दरूद था जो तेरी बिगड़ी बना दिया, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, हर दर्द की, यहाँ का दर्द नहीं वहाँ के दर्द की भी दवा है, यहाँ का दर्द तो जो है दूसरी दवा से भी दूर हो जाता है अगर अल्लाह चाहे, मगर ये वो दर्द है जहाँ सब नफसी नफसी कहते रहते हैं, उस मकाम के दर्द को भी जो है ये दवा बन जाती है, सल्ले आला मोहम्मद। कहा कि ना ना दानिश्ता, हमने जो सोच के भी नहीं पढ़ा था तूने, बस ऐसे ही जबान से निकल गया दरूद शरीफ और वो काम आ गया, तो तुम जो दरूद पढ़ रहे हो ये बेकार नहीं जाएगा, इंशाअल्लाह खुदा की कसम बेकार नहीं जाएगा, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अब अगर तुम्हारी नीयत जो है आका को खुश करने की है कि मैं जो है दरूद पढ़ रहा हूँ इससे मेरे आका खुश हो जाएंगे, तो सोने पर सुहागा, और उस दरूद का कोई मकाम ही नहीं है, सबसे आला दरूद, सबसे अरफा दरूद, सबसे बुलंद दरूद बन जाएगा, जो दरूद में पढ़ने वाले की नीयत सरकार को खुश करने की रहे, ऐसे भी पढ़ ले तो उसका भी सवाब है भाई, किसी बरकत के लिए पढ़ ले भी तो उसका सवाब है, किसी दूसरी नीयत से भी पढ़ा तो उसका सवाब है जायज़ नीयत से, मगर जो आका को खुश करने के लिए पढ़े। अच्छा खुश करने के लिए पढ़ेंगे तो हमारे काम कैसे होंगे, आओ आप बैठे, समझ में हमारे काम का एक फौरन सवाल कर,
வெறும் படிச்சுட்டு இருந்தா நம்ம வேலை இது பண்ணும், கல்யாணம் பணம் வரணும், அது பணம் அது அங்கே போகணும், இதே சப் கைசா ஆகா. தூ ஏக் காம் கர், தூசரா காம் உன்கே ஜிம்மே. நோக்கரி கரண வாலே லோக் ஹைனா, கியா காம் கர்தே, யே கீ காம் கர்தே, தூசரா காம் ஹி நஹீ. மேரா பச்சா ஜஹாஸ் சலா தா, குஷி பிரோ உஸ்கே கேப்டன், बा तरकारी लाना, प्याजा पकड़ना, टमाटे लाने, तो वो आ जाएंगे. मेरा ये काम है बस, मैं ये करूँगा, वो सब होते जाएंगे काम, खुद ब खुद हो जाएंगे. समझ में आए? हर काम बन रहा है शहंशाह खुद ब खुद, यूं ही करम रहे मेरे आखा गुलाम पर. हर काम जो है बन जाता है, खुद ब खुद काम बनता है, बिगड़ी बन जाती है. तो उन पे दरूद पढ़ने वाले के लिए ये चाहता है कि काम बन जाए. जब दरूद पड़ता है तो काम चाहता है कि मैं इसके काम में आ जाऊं, दुनिया चाहती है कि मैं इसकी हो जाऊं, मेरी किस्मत में इस पे कुर्बान हो, इस पे कुर्बान होना मेरी किस्मत में लिखा जाए. हर एक, सारी दुनिया यही चाहती है. जो अल्लाह रसूल का हो जाता है उस पे मर मिटना चाहती है दुनिया. तो इज्जत के निवाले छोड़ के जिल्लत के निवाले क्यों तलाश कर रहे हो, समझ में नहीं आ रहा. तुम एक काम करो, उनसे लगे रहो, दुनिया खुद ब खुद बनती जाएगी. इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया आती है तो उसको लात मार दो, नहीं, बनती जाती है. समझो कि ये उस कंपनी की नौकरी का नतीजा है. क्या है? उस कंपनी की नौकरी का नतीजा है. नहीं नहीं, पैसे जाओ, पैसे नहीं नहीं, ये पैसे जब आएंगे तो समझना उनका सदका है. घर मिला तो समझना कमली वाले का सदका है. दुल्हन मिली तो समझना कमली वाले का सदका है. निस्बत अगर लग गई शादी की तो कहना कमली वाले का सदका है. बेटी की शादी हो गई तो समझना कि कमली वाले, ये दरूद का सदका है. जो बेटी की शादी हो गई, दरूद का सदका है. जो कारोबार चल रहे हैं, दरूद का सदका है. अरे मौत मेरे सर पर आ गई, मुझको बचा लिया गया, दरूद का सदका है. मेरे बच्चे हंसते खेलते मेरी नज़रों के सामने हैं, दरूद का सदका है. अरे मेरी बिगड़ी बन गई है, दरूद का सदका है. शान से मौला रखें, दरूद का सदका ही सदका है. सांस चल रही है, दरूद का सदका है. दिल धड़क रहा है, दरूद का सदका है. आंखें देख रही हैं, दरूद का सदका है. बोल रहा हूं, दरूद का सदका है. इज्जत के साथ जी रहा हूं, दरूद का सदका है. मौला मुझसे राजी है, ये दरूद का वसीला है, दरूद के जरिए है. तो ये दरूद अब उसके अलग होगा कि नहीं, ये इसी से होता है. क्या तुम घर ले लिए नौकर, इनको मालूम है मैं जहाज चला रहा हूं, मैं घर भी आ रहा है, वो भी आ रहा है. नहीं, उसे उसके वजह से मैं घर ले लिया. लोग बोलेंगे पागल थोड़े हो गए, अगर वहाँ नहीं जाते तो कहाँ से तुमको घर देते, चड्डी भी नहीं मिलती. समझ में आया? तो अब बोले नहीं, वहाँ जाना पड़ेगा. वो काम, एक काम में तुम लग जाओ और वो तुम्हारे काम में लगा हुआ है. तो खैर अर्ज़ ये कर रहा था कि जो आपने जो दरूद पढ़ा ना, दरूद शरीफ, ये ज़ाया नहीं होता, खुश हो जाओ. और अब जब ऐसी चीज़ जो करते ही जो है महफूज हो जाए, तुम्हारा असेट बन जाए, तुम्हारी दौलत बन जाए, तुम्हारी आस्ती बन जाए, इसको क्यों हाथों से जलाया कर. दूसरे काम जो है करना, गम फिराना सुबह शाम तक गम, फिर क्या तो पैसे नहीं तो नहीं, चूहे आके खा गए तो जाता है कि आता है कि, फिर भी कोशिश करना, फिर ये चलता वो दाम आना, कभी ज़्यादा नफ़ा कभी कम नफ़ा, फिर 2 रुपये ज़्यादा, 3 रुपये ज़्यादा, यूरिया वहाँ से मिलना, यहाँ से क्या क्या है किस्से. हर काम में जो है, हर काम में सुदोजियाँ, नफ़ा व नुकसान साथ लगा हुआ है. रंगते रंगते जो है हाथ पूरे रंगे गए, दुनिया को रंग दिए. मगर उसके बाद क्या है, रंग क्या है भाई, अजीब रंग है हमारा भी, क्या करेंगे. अब मार्केट डाउन है, फिर मार्केट अप है, हर एक का ही मामला. मगर दरूद में ऐसा नहीं, पढ़ दिया दरूद महफूज हो गया, फिर महफूज हो कैसे होगा. तू एक दरूद पढ़ा 10 रहमतों के साथ महफूज, एक दरूद पढ़ा तो 10 रहमतों के साथ. और रहमत किसको कहते हैं, रहमत किसको कहते हैं, आखा से पूछा लोगों ने, आखा बता दीजिए कि रहमत किसको कहते हैं. तो आखा ने कहा ये एक रहमत वो है कि एक बच्चा अपनी माँ के पेट से पैदा हो, शीरखारी उसकी गुजर जाए, बच्चा बचपन उसका गुजरे, लड़कपन गुजरे, आराम से शान से बिल्कुल क्या बोलते फराग दस्ती के साथ जवानी में आए, जवानी गुजरे, अधेड़पन हो, बुढ़ापा हो, सारी जिंदगी पूरी शान और हुस्न के साथ मुकम्मल होकर ख़त्म हो जाए ना, ये एक रहमत के अंदर वो पूरा कवर हो जाता है. अब बताओ 10 रहमतें अब वो कितनी होंगी,
अब वो सब अच्छा वो होगा तो कहाँ रंगा, पूरा सेफ रंगा हो, जिंदगी गुजरेगी पूरी जिंदगी एक रहमत में, एक दरूद में दस रहमत, और तू लाखों दरूद पढ़ रहा है, ये कहाँ जाएगा? सब तेरा खजाना भरता जाएगा, हशर में देख के कहेगा अफसोस मैंने जो है खो दिया है मौका, रोजाना हजार बार पढ़ता था, सारा वक्त अगर दरूद में गुजर जाता तो कितनी बड़ी बात थी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना, खुशी पैदा होना दरूद पढ़ने पर, खुशी पैदा होना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली, पैसे देखता नहीं, कदर कदर गोश्त वो देखता नहीं, पहले गिनता हड्डियाँ भी बेच डाला, उसके पैसे ले लिया, अरे हड्डी तो फेंकते थे ना आप, नहीं नहीं अब आजकल हड्डियाँ भी बेचते, हड्डियाँ तोड़ने का जमाना है, तुम जाओ हड्डी बेचो, वो भी बेच दिया, रगाम बेच दिया, सब बेच दिया, खादर गम के पेपरों में मिला बेच डाला क्या है भाई, नहीं अब वो ज़माना है बेचने का ज़माना, समझ, जो तुम्हारी चीज़ें बेचो, किसी को ज़रूरतमंद है तो बेचो, उसको कुछ भी नहीं है, उसमें हराम कुछ नहीं है, समझ में। तो अर्ज़ कर रहा था कि उस पर जैसे खुशी होती ना, करोड़ गुना ज़्यादा खुशी हो जाए, दरूद पढ़ते ही खुश हो जाओ कि महफूज, अल्लाह बोलते ही खुश हो जाओ महफूज, तुम्हारा एक बार भी अल्लाह का अल्लाह बोलना, अल्लाह का नाम लेना, खुदा की कसम ज़ाया नहीं हो सकता, अल्लाह बस महफूज हो गया, समझ में। तो दरूद जब पढ़ेंगे तो अंदर खुशी के साथ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم، اور اس سے شیطان تم کو روکتا، जहाँ तुमको गेन करना होता है, जहाँ तुम कुछ हासिल कर पाओगे, शैतान वहीं आके जो है रोड़े अटकाएगा, ये याद रखना। शैतान का काम क्या है, जहाँ तू कमा सकता है ना, वो जगह आके बकवास में, गीबत में, क्या भाई मालूम क्या उन्हें क्या करें मालूम, कोरोना कितना आगा मालूम, तुझे कहीं को कोरोना का खतरा, भला जान दे कोरोना कब्रिस्तान में, हमने क्या है कोरोना से, कोरोना मालूम क्या तुमना, कोरोना से तुमने बचा लिया नहीं, शुक्र अदा कर लेगो, बचाए मौला बचाए मौला बचाए मौला बोलो, वो छोड़ को कोरोना फिर वहाँ से खबर में सुटाता है कोरोना को, कोरोना मालूम क्या अब कितने आज हिंदुस्तान में कितने कोरोना आ गए कि उसमें कितने पैसे मिलते तुमने बोले तो, कोरोना क्या मालूम, उसके बाद फिर वो मालूम क्या ईरान वाला उसे मारता है दुबई को, तुझे कहीं को तेरा बाजू घर वाला तुझे सुकून से रखा है अलहमदिल्ला, पर कोरोना दुबई वाला उसे मारता है, इसमें बहुत मसरूफ क्या तो ज़माने की खबर रखते सुधर, ये सब बातों से बहुत दूर हो जाओ, बाप दूर हो गए तो होता है, सुबह क्या क्या कर देंगे, कुछ नहीं करेंगे, मज़े में ज़िंदगी गुजरेगी तुम्हारी, तुम्हारा जितना काम है उतना काम कर लो, बस उनको याद करते रहो, समझ में आया, बकवास में ज़बान हमारी, तो ये दरूद शरीफ रोज़ाना हज़ार बार, और उसके बाद कोशिश करो कि तुम्हारा मुंह जो है दरूद के लिए वक्फ हो जाए, खबर में जब जाके लेटेगा कमली वाले का ग़ुलाम तो फरिश्ते बोलना है सारा सारी जबान सारी उम्र जो है अपनी जबान को ये वक्फ कर दिया, अब इसकी जबान से क्या जवाब निकालेंगे, बेसाख्ता दरूद ही निकलेगा उसकी जबान से, वहाँ दरूद पढ़ता रहेगा वो अल्लाहु अकबर इंशाअल्लाह। तो दरूद शरीफ इतनी कसरत से पढ़ो कि जो है तो आदत बन जाए तुम्हारी, बात करते थे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, गीबत से बच जाओगे, गीबत जबान खुली तो ही मुसीबत, मेरे आका ने फरमाया कि तू दो चीज़ों को बचा ले मैं तेरी जो है नजात का परवाना तुझे दे देता हूँ, कहा कि ये एक लोथरा जो दो क्या बोलते हैं जबड़ों के दरमियान है जिसको हड्डी नहीं है, और एक दो रानों के बीच में, अपनी शर्मगाह और अपनी जबान को बचा लो तुम बच गए। तो ये जबान बहुत बड़ी मुसीबत की चीज़, ये खोल के जो है गीबत झूठ शेखी बगाना
और जो है दीदी लाजारी के ना, हर चीज़ है इसमें। इसको बंद कर लो बस, देखो मज़े कैसे हैं। लोग बोलेंगे बड़ा घूना इन्हें, मूँछ खोलता नहीं, मरो उनको अब क्या करेंगे उन्हें, बोला तो बोला, खामोश हो गया तो घूना, कुछ मत बोलो, ज़बान दरूद के लिए रखो, ज़बान अल्लाह की याद के लिए रखो। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद, सल्ली अला सय्यिदिना, صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ जितनी तहकीकात हम बेज़रूरी करते नहीं, जिसमें जो वक्त जाता ना, अगर ये उनकी याद और उनकी बातों को जानने में, अल्लाह रसूल के इरफान और उनकी पहचानत में अगर लगा देंगे, बहुत फ़ायदा हो जाएगा। ये दुनिया में जो भी व्हाट्सएप खोल के क्या देखते हैं, वो टेप रिकॉर्ड कैसा बनाता है, कौन देखते हैं, वो बड़े बहुत बड़े आलिम साहब, बहुत ऊंचे आलिम साहब क्या देखते हैं, टेप रिकॉर्ड। अब वो टेप रिकॉर्ड ना तू बनाता, ना उसे रिपेयर कर सकता, अब वक्त जो है 4 घंटे तेरे उसमें बर्बाद, दरूद शरीफ में लगा दो और मौला की बातें करते रहो, वो तो फ़ायदा हो जाएगा तुम्हारा, एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचेगा, दुनिया नेक बनेगी, तुम भी नेक बनोगे, आखिरत का भी तुम्हारा सामान हो जाएगा। तो ये वक्त अपना ज़ाया मत करो दरूद शरीफ में, अपनी ज़बान को जो है हमेशा मसरूफ़ रखो। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना, نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى قران مجيد کی ایک ایت کا حصہ ہے اللہ تبارک وتعالى کیا ہوگا उन्होंने बैन कर रहे हैं, खामोश होकर व्हाट्सअप व्हाट्सअप चल रहा है। तो अल्लाह तबारक व ताला अपने कलाम पाक में अपने हबीब को हुक्म दे रहा है, आप बोलिए, आप बोलिए, किस बात पर बोलिए, वो बात जिसको आपने बयान नहीं की थी। ऐ महबूब आप बोल दीजिए, मैं तुमसे अजर नहीं मांगता। शान नुज़ूल में ये नहीं कि हुजूर ने कुछ अजर मांगा बोल के, नहीं है इसके शान नुज़ूल में ये बात बयान की गई है कि काफिर मक्के के जो कुफार थे, तमाम रुआसा मिलकर जो है कॉन्फ्रेंस किए, मीटिंग किए और कहा कि जो है मोहम्मद जो है दीन पेश करने पर पैसे मांग रहा है, इसको पैसे देंगे हम, ये उनके इरादे हैं, आखा ने मांगे नहीं थे, मगर अल्लाह कह रहा है कि महबूब आप बोल दो। गुस्ताखी रसूल का ख्याल सामने वाले के दिल में जब आता है तो उसका जवाब अल्लाह दे देता है। हाँ हुजूर ने मांगा, फिर इसके जवाब में आप बोलो अच्छा खैर मैं नहीं मांगता, नहीं, वो सोचते हैं कि तुम्हें देंगे, तुम कह दो उनको, पहले कह दो, एडवांस में कह दो, कुल ला असलकुम अलैही अजरा, ए महबूब आप फरमा दीजिए, लोगो मैं तुमसे जो है इसका अजर नहीं मांगता है, जो दीन दे रहा हूँ ना इसका अजर मांगता नहीं। हा हा, सवाल करना मेरे आका की शान के खिलाफ है, कैसे सवाल करेंगे, मांगना उनकी शान नहीं है, देना उनका उनकी शान है, अरे लेना उनका काम नहीं है, दे अता करना उनका काम, देना उनका काम। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया मा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु, रसूल जो दे ले लो। अब देने वाले को ये देना चाहते हैं तो कहा कि कहाँ से तुम दोगे, वो तो देने वाला है, दीन देने वाला है, वो जो दीन की जो भी बात बताए जो भी दे लो, देने वाला वो, लेने वाले सब, बांटने वाला वो, दामन फैलाने वाले सब, अता करने वाला कमली वाला है, और दामन फैलाना तुम्हारा काम। कहा कि अल्लाह मोतियाना कासिम, अल्लाह अता करने वाला, देने वाला,
मगर बांटने वाला मैं ही हूँ, मुझे छोड़ के जा नहीं पाओगे तुम कामयाब नहीं हो सकोगे, मेरे पास आके दामन फैलाना पड़ेगा। फैले हुए दामन कमली वाले के सामने ही होते हैं, यही फैलाना पड़ेगा, किसी के आगे मत फैला, नहीं वहाँ यहाँ फैलाओ। अना कासिम, मैं कासिम हूँ, मैं बांटने वाला हूँ, बांटने वाले के आगे ही हाथ फैलाया जाता है। कहा अल्लाह देने वाला है, बांटने वाला कमली वाला है, तुम्हारे दस्ते तलब यहीं दराज होने चाहिए। तो देने वाले को देना चाह रहा है कि ला सलुकुम अलैहि अजरा, मैं इस पे कोई अजर पूछता, अरे कहाँ से तुम अजर दोगे, वो मेरे मौला ने मुझे जो दिया उसके सामने तुम क्या दोगे, देना मेरी शान नहीं, मेरा काम लेना मेरा काम नहीं है, अता करना मेरा काम है, तुम और मुझे दोगे, तुम और मुझे दोगे। अल्लाहु अकबर, इन्ना आतैना कल कौसर, किसको दोगे, मुझे दोगे, जिसको कौसर दिया उसको तुम दोगे, कौसर दे दिया, सब कुछ दे दिया, इतना दिया बोले कि जो जिससे जिसमें तुम्हारी मर्जी है वो दे देगा तुम्हारा रब, अब ये इसके क्या देगा, ये भिखारी क्या देगा, लेने वाला क्या देगा। कहा कि जो है खुल्ला सलुकुम अलैहि अजरा, यह आयत इसलिए मैंने पढ़ ली कि जो है यह महीना मुहर्रमुल हराम का महीना है, एक महीना है हमारा और इसी से साल भी शुरू होता है हमारा। कैसे लोग हैं हम भी, हमें हम भी कितने अजीब किस्मत वाले लोग हैं कि हमारा महीना ख़त्म होता भी है क़ुरबानी पे, साल ख़त्म होता है क़ुरबानी पे, साल शुरू होता है क़ुरबानी पे, आगे पीछे ही देखा जाता है, सील कौन सी है वो देखते, क्या है क़ुरबानी, स्टार्ट क्या है, फर्स्ट इम्प्रेशन बेस्ट इम्प्रेशन बोलते, पहला इम्प्रेशन जो होता बेस्ट इम्प्रेशन होना, आहुदा सीधा है तो देखने वाला देखता भी नहीं, पहले भी क़ुरबानी है, क़ुरबान होना मोहम्मद के ग़ुलामों का काम है। तो हमारे साल का महीना जो है क़ुरबानी पे, साहब हमारा साल का पहला महीना क़ुरबानी, साल का आखिरी महीना क़ुरबानी। तो खैर अर्ज़े कर रहा था कि जो है ये महीना मुहर्रमुल हराम का महीना, ये महीनों में जो है जब अल्लाह ने दुनिया बनाई तो महीने भी अल्लाह ने बना दिए, 12 महीने, कितने महीने, कहीं 13 महीने नहीं, 13 महीने, 10 महीने, 8 महीने नहीं, पूरे कितने महीने, 12 महीने। मगर ये महीनों को ज़रा बदल लिया जाता था पहले, अब कुछ काम करना है रमज़ान के महीने में, कुछ काम है शादियाँ वादियाँ ही, तो क्या करते हो लोग रमज़ान का महीना पीछे कर लेंगे, बहुत बड़ा फंक्शन है ना, तो इस वास्ते इसमें सफ़र में रमज़ान रख ले, इधर आगे बदला लेंगे, चेंज कर लेते। तो मगर उसके बाद सरकार आने के बाद, सरकार की तशरीफ़ आवरी के बाद ये चीज़ें ख़त्म हो गई कि 12 महीने। तो खैर 12 महीने जो हैं इस महीनों में, एक महीना है ये मुहर्रम अल हराम, 4 महीने हुरमत वाले जिसमें जंगें नहीं लड़ी जाती, 3 मुत्तसिल हैं, एक अलग, ज़िलहज, ज़िलहज, मुहर्रम, ये 3 महीने, इसमें जंग नहीं करना, मारना नहीं, झगड़ा नहीं, कुछ नहीं, और एक जो है रजब, 4 महीने। तो क्या कैसे बदकिस्मत लोग होंगे जिस महीनों में जानवरों को मारना नहीं, मतलब जंग नहीं करना है, काफिरों से भी जंग नहीं है, दूसरे जंग में अगर हमला हो गया तो उसका जवाब देना, वरना जंग जाकर जो शुरू नहीं करना है। तो उस महीने में मेरे आखा के नवासे के साथ जो सुलूक हुआ, कितने बदबख्त लोग होंगे। खैर अर्ज़े कर रहा था कि 4 महीने, तो ये मुहर्रमुल हराम का महीना, इस महीने की बड़ी फजीलत है, इस महीने में एक तारीख है वो 10वीं तारीख, जिसका नाम जो है आशूरा, इसकी तारीख बहुत तवील है, आशूरे की तारीख बहुत लंबी तारीख, दुनिया जो बनी ना आशूरे के दिन ही बनी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कब पैदा हुए, बर्थडे आदम अलैहिस्सलाम का कब, आशूरे के दिन, समझ में, आप आशूरे के दिन पैदा हुए, और आशूरे के दिन ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई।
आशूरे के दिन ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जो है कोहे जूदी पे लगी, आशूरे के दिन ही हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो है नारे नमरूद गुलजार बनी, आशूरे के दिन ही जो है फिरौन पानी में डूबा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उससे नजात मिली, आशूरे के दिन ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जो है कुएं से बाहर निकाला गया, आशूरे के दिन ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से मुलाकात की है, आशूरे के दिन ही हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकलीफ़ दूर हुई, आशूरे के दिन ही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को जो है उठा लिया गया, आशूरे की बहुत सी हदीस अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह। कुरतुआइनी भी का या रसूल अल्लाह सल्ली अला सैयदना मुहम्मद व अला आलि सैयदना मुहम्मद। ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। माशाअल्लाहु काना मालम यशा लम यकुन, माशाअल्लाहु काना मालम यशा लम यकुन। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िद दावत इत्तामा वस्सलातु अल-क़ायमा फ़िस-सलातिफ़िया व रसूल खामूम महमूदन लज़ी वअअतहु व अरज़ुक़ना शफ़ातु यौम अल-क़ियामा इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मीआद। अल्लाहुम्मा रज़िना बिल्लाहि मुस्लिमीन दीन व मुहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मालूम हुआ कि आशूरे के दिन बहुत कुछ हुआ और आशूरे के दिन नबी ज़ादे की शहादत भी हुई, हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हुई, करबला के मैदान में अहले बैत रसूल के साथ जुल्म हुआ, तकलीफ़ें दी गईं और शहादत हुसैन उसी दिन अंजाम पाई। और आशूरे का दिन ही है जब हमको फिर उठाया जाएगा, क़यामत भी उसी दिन होगी। तो बाज़ लोग बोलते हैं कि जो आशूरे के दिन है सब कुछ हुआ, इमाम हुसैन की शहादत का इससे कोई बड़ा ये नहीं है। अस्तग़फ़िरुल्लाह, हमारे से जिसका वास्ता है, मूसा अलैहिस्सलाम हमारे पैगंबर हैं मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह का मूसा का कलीमा अलैहिस्सलाम का कलीमा हम नहीं पढ़ेंगे, किसका पढ़ेंगे? मोहम्मद रसूलुल्लाह का पढ़ेंगे। और उनके लखते जिगर का मामला है, उसको हम कैसे छोड़ दें? अगर तुझको आका से नस्बत है तो याद रख, गमे हुसैन करना तेरे ऊपर लाजिम है। ईमान की हलावत है तो हुसैन का गम भी तेरे अंदर होगा। अगर हुसैन का गम नहीं है तो ईमान से तेरा कोई ताल्लुक नहीं है।
हुसैन की मोहब्बत नहीं है तो ईमान से तेरी कोई ताल्लुक नहीं है, तेरा कोई ताल्लुक नहीं। कहते हैं लोग, कहने दो, लोग ही थे जो कर्बला के मैदान में जो है खंजर आप पर जला दिए, तलवार चलाने वाले भी लोग ही थे। अब ऐसे लोगों में ऐसे लोग हैं तो कोई बड़ी बात नहीं, वो बोलेंगे, उनका काम वो है, और हमारा काम गमे हुसैन निकल जाए दिल से नामुमकिन, मताए जीस लुटा दूं नहीं जनाब नहीं। गमे हुसैन निकल जाए दिल से, हुसैन का गम दिल से निकल जाएगा नामुमकिन, इम्पॉसिबल। गमे हुसैन निकल जाए दिल से नामुमकिन, मताए जीस लुटा दूं जिंदगी का सरमाया, कैपिटल ऑफ लाइफ, पूरा कैपिटल लाइफ का, समझ में, मुदल मुदल वाल्वे उड़े मुदल बराबर क्या लाइफ कैपिटल जिंदगी का सरमा क्या बोलते हैं वाल्वे वाल कई मुदल, हुसैन उड़े मोहब्बत, हुसैन उड़े दुक्का वाल कई मुदल इधर उठो है माँ इल्ले इल्ले। गमे हुसैन निकल जाए दिल से नामुमकिन, मताए जीस लुटा दूं नहीं जनाब नहीं। कहा ये किसने के शब्बीर कामयाब नहीं, वो जंग जीती है जिसका कोई जवाब नहीं। मेरे आखा कामिल हैदराबादी फरमाते हैं, खुदा को हश्र में क्या मुंह दिखाओगे कामिल, खुदा को हश्र में क्या मुंह दिखाओगे कामिल, जबी पे खाके कफे पाए बूतुराब नहीं। अरे ये वो जंग जीती है जिसका कोई जवाब नहीं, खुदा को आपने सूरत बताना तो नबी के घर वालों के चौखट की मिट्टी जो है सर पे लगा लेके जाओ, पेशानी पे लगाओ, बख्शिश हो जाएगी। तो खैर अर्ज़ कर रहा था कि वो महीना है और इस महीने में मेरे आखा ने इस महीने के रोज़ों की बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। मुहर्रम रमज़ान के बाद अगर कोई महीने रोज़ों के लिए मुनासिब हैं तो कहा कि मुहर्रम का महीना है, और आपको मालूम होना चाहिए कि आशूरा मुहर्रम यानी दसवें दिन का, मुहर्रम के दसवें दिन का रोज़ा रमज़ान के रोज़ों से पहले फ़र्ज़ था, फ़र्ज़ रोज़ा था। जब रमज़ान के रोज़े आ गए तो नफिल हो गया, और मेरे आखा ने उस रोज़े की पाबंदी की। सरकार ने फरमाया कि जब मदीना तशरीफ लाए तो यहूदी लोग रोज़े रख रहे हैं आशूरे के दिन, कहा कि तुम क्यों रोज़ा रखते हो? नहीं नहीं, मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के जुल्म और उसकी शरारतों को जो है ख़त्म किया, फिरौन जो है डूब गया और मूसा वाले जो है बच गए, इस खुशी में जो है हम ये रोज़ा मना रखते हैं। तो हुजूर ने फरमाया कि इनसे ज़्यादा हक़ तो हमको है मूसा पर अलैहिस्सलाम पर, हम रखते हैं, हम रखेंगे, और ये एक रोज़ा मत रखो, यहूदी लोग एक रोज़ा रखते हैं, ये यहूदी एक रोज़ा रखते हैं, हम दो रखेंगे। सरकार के विसाल से पहले, पर्दा फरमाने से पहले आपने फरमाया कि इंशाअल्लाह अगर आइंदा साल हम रहेंगे तो जो है एक रोज़ा और ज़्यादा रखेंगे, यानी 9 और 10 का रखेंगे। तो दो रोज़े रखने का हुक्म फरमाया, 9-10 या 10-11 और याद रखिए कि आशूरे के दिन बड़ा ही एहतमाम कीजिए। इंशाअल्लाह वक्त हो गया, मैं आइंदा महफिल भी है, शायद शहादत से पहले है ना, तो उस दिन कुछ शहादत का भी जिक्र होगा अगर अल्लाह चाहे तो। वाक़ शहादत हज़रत इमाम हुसैन करबला के वाक़े को बयान करने की कोशिश करेंगे, जो हमने पढ़ा आपको सुनाएंगे। तो अल्लाह करे कि जो है ये महीना हमारे लिए मुबारक साबित हो, और इस महीने से जिसको नस्बत है वो आखा की मोहब्बत हमारे दिल में आ जाए, क्योंकि वो उनकी मोहब्बत ही है जो हमें जन्नत को ले जाएगी। ये याद रख लो, ये ईमान है, मेरे आखा का कहा है, मेरे आखा का फरमान है, हुसैन की मोहब्बत अगर है तो जन्नत को जाओगे,
खुदा की कसम, याद रखो याद रखो याद रखो, हुसैन से बग़्ज़ो अदावत है, जन्नत को नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे, दोज़ख़ को जाएंगे। हदीस शरीफ, हदीस में मेरे आखा ने फरमाया जो हुसैन से मोहब्बत करेगा, जो मेरी आल से मोहब्बत करेगा, तो परवरदिगार ने फरमाया कि महबूब आप फरमा दीजिए ला असअलुकुम अलैहि अजरा, ये दीन के पेश करने पर जो है तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता, अजर नहीं मांगता, मैं अजर नहीं मांगता, तुम कुछ दो देश क्या दें, भिखारियों से क्या मांगेंगे, और कौन देने वाला है, देने वाले को कौन देगा, सवाल करना इनकी आदत नहीं है, सवालियों को देना इनका काम है, सवाल करने वालों को नवाजना इनका काम, भिखारियों को देना इनका काम, गिरतों को संभालना इनका काम, खाली को भरना इनका काम, गिरते को उठाना इनका काम, रोते को हंसाना इनका काम, बेचैन को चैन दिलाना इनका काम, बेकरार को जो है करार देना इनका काम। अरे ये कौन देगा इनको, कौन देगा, हजदा हजार आलम को जो है इनके हाथों से भीख डाट रहे हैं मौला, इनको कौन देगा। कहा कि ला सलुकम अलैहि अजरा, इसका अजर भाई, अजर उसको कहते हैं, कीमत उसको बोलते हैं कि अब ये है 500 रुपए एक चीज, 500 रुपए दे दिए, 500 रुपए और ये दोनों बराबर हो गए, 500 रुपए की वैल्यू ये दे दिया तो इसका वजन कितना है, 500 रुपए है, मगर मेरे आका ने जो तुम्हें दिया उसका वजन जो है किसी को तोल नहीं सकता, कोई दे नहीं सकता, उसकी कीमत अदा नहीं कर सकता। आपने जो दिया एक हर्फ की कीमत 70,000 वक्त मर के भी अगर पैदा हो गया अता करना चाहेंगे दे नहीं सकते। तो कहा कि ला असअलुकुम अलैहि अजरा, महबूब आप फरमा दीजिए कि मैं तुमसे क्या अजर पूछूं, तुमसे अजर नहीं पूछता, इल्ला मगर भाग जाओगे, कुछ अजर नहीं, अजर नहीं, रुक रुक रुक, अगर तू बचना चाहता है तो एक काम कर ले, अगर बचना चाहता है एक काम तेरे जिम्मे है, क्या, अलमवद्दत फिल खुरबा, मेरी आल से मोहब्बत करो, मेरे लोगों से मोहब्बत करो, मेरे खराबतदारों से मोहब्बत करो। साहबा ने पूछा या रसूलल्लाह आपके खराबतदार कौन हैं, आपके खराबतदार कौन हैं, तो आका फरमाते हैं फातिमा रजी अल्लाह ताला, अली करम अल्लाह वजहु, हसन हुसैन, वाज़े अल्फाज में बयान कर दी, ये मेरे खराबतदार, सरकार के सारे अहले बैत हुजूर के खराबतदार, या इनसे मोहब्बत रखो, जो इनसे मोहब्बत रखेगा वही जन्नत को जाएगा, इनसे बग़्ज़ रखने वाला जन्नत को जा नहीं सकता। बता, कोई बताता है तो बता, इनसे बग़्ज़ रखने वाला जन्नत को नहीं जा सकता, सहाबा से बग़्ज़ रखने वाला जन्नत को नहीं जाएगा, सहाबा को गाली देने वाला जन्नत को नहीं जाएगा। ये लखते नूरे नजर लखते जिगर कमली वाले के ये अगर जाते हैं, अरे उनका रोना जिनको पसंद ना है, सफर पे रवाना हो रहे हैं सरकार, हजरत आई फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हु के मकान पे से गुजर रहे हैं, सब तैयार हो गए, जमात निकल गई, देखा आवाज आ रही है रोने की, हजरत हुसैन के रोने की आवाज़ आई, फिर हजरत हसन के रोने की आवाज़, काफिले को छोड़ दिया हुजूर ने, वापस लौटते हैं, कहा कि फातिमा क्या हुआ, मेरे बच्चे रो रहे हैं, क्यों रो रहे हैं, क्या बात है, अब्बा जान पानी नहीं है, प्यास से रो रहे हैं, तो आप जो है मशकीज़े तलाश करते हैं, मेरे आका मशकीज़े तलाश करते हैं, वो भी खाली है, ये घड़ा भी खाली है, वो मटकी भी खाली है, सुराही भी खाली है, कूजा भी खाली है, सब खाली है, कहा कि मशकीज़े जो ऊँटों पर बंधे हुए थे उसमें देखो कि इसमें है कि नहीं है, वो भी खाली हैं, कहत का ज़माना था, पानी नहीं बरस रहा था, तो हुजूर ने कहा कि ऐसे काम करो, रो रहे हैं बच्चे, लाओ इधर लाओ, इधर लाओ मेरे पास, हसन को पहले दो, हसन को दो, तो आपने आपकी ज़बान मुबारक हजरत इमाम हसन के नैन मुबारक में दाखिल फरमा दी, और हजरत इमाम हसन चूसने लगे, चूसने लगे, क्या क्या किस्मत है, देखिए
क्या किस्मत है देखिए, आहा किसकी जबान है, हाय हाय हाय, उस जबान को चूसने वाले की क्या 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 मकाम है कि वो आप जो है पीते हैं, फिर उसके बाद आपको खामोश हो जाते हैं तो दे देते हैं, फिर हज़रत हुसैन को लेते हैं, आपको भी अपनी ज़बान मुबारक से लुआब दहन आपका जो है ज़बान से जो है आपको चूसने देते हैं, फिर आपको दे देते हैं। उसके बाद ऐसे खामोश हो गए गोया बहुत पानी खजा सब कुछ मिले, कैसे नहीं मिलेगी, दो आलम को रोज़ी उसके घर से बट रही है तो नवासे की भूख नहीं मिटा सकता। तो ऐसों के साथ जो सलूक हुआ और इतनी मोहब्बत करने वालों के साथ जो मोहब्बत करेगा, हमारे लिए मुहर्रम का महीना किस लिए अजीज है, ये सब कुछ है और ये महीने तमाम अंबिया के कारनामों से और हुसैन से ताल्लुक रखता है। तो मैं आप लोगों से कहूँगा कि इन दिनों में ज़्यादातर जिसको कुरान पढ़ सक जो कुरान पढ़ सकता है वो कुरान पढ़े और हज़रत इमाम हुसैन पर इसाल कर, और अगर कुरान शरीफ नहीं पढ़ सकते हैं तो पढ़ लेने की कोशिश कीजिए। मैं अपने पीर भाइयों से हमेशा कहता हूँ कि जो भी नौजवान पीर भाई हैं वो मौका बनाकर मुझे अपने नाम लिख के दे दें, जितने आएँगे इंशाल्लाह फ़कीर जो है इस खिदमत के लिए तैयार है कि बड़े लोग भी जो है पढ़ सकते हैं, उम्र के आखिरी दौर तक भी पढ़ सकते हैं, शर्माना नहीं, समझ पढ़ाने के लिए तैयार मैं हूँ, मेरे भाई हैं, मेरे लोग सब मिलके जो है बैठ के पढ़ लेंगे कुरान शरीफ, बहुत जल्द आया कुरान शरीफ, बहुत जल्द आया था, याद रखो लखद यस्सरनल कुरान, कुरान का नाम कुरान का कैसा है, कुरान की क्वालिटी क्या है, कुरान कैसा है, आसान है, वलखद यस्सरनल कुरान, कुरान बहुत आसान कर दिया हमने किस लिए, फहल में मुद्दकर ताकि नसीहत हासिल करें, तो पढ़ने के लिए बहुत आसान कुरान मजीद एक अजीब करामत वाली किताब है कि दुनिया में कोई किताब इतनी नहीं पढ़ी जाती जितनी कुरान पढ़ा, जितना कुरान पढ़ा जाता है। ये हमारी तहकीक नहीं है, ईसाइयों की तहकीक दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान मजीद, दुनिया में बग़ैर माने के बाना समझे के पढ़ी जाने वाली किताब कुरान मजीद। तुम कोई किताब पढ़ते माने के बग़ैर तमिल में जाने तो बनेगा, उर्दू पढ़ोगे तो पया उर्दू यार पढ़े इंग्लिश लेते पूरी लेना अपनी पढ़ी कुनो मुंज मेरे पढ़ो नहीं पढ़ते, एक तमिल की किताब मैं नहीं पढ़ा, एक वर्ग तमिल किताब पूरी पढ़ ले, इंग्लिश की किताब कुछ इंग्लिश पढ़े हुए लोग भी हैं, मैं पूछता हूँ हम हिसाब से ना बहुत बड़े स्कॉलर इंग्लिश के, कितनी किताबें पढ़े, अरकैल पढ़ा अब तक शायद नहीं, क्या पढ़ा अरकैल, स्कूल के पूरे नहीं पढ़ा तो दूसरा कहा वो पीछे बहुत बड़े उन्होंने आतर हम इसके पीछे शायद के पीछे पढ़े उन्होंने कितने पढ़े सराहने रख के पढ़ गए पूरी किताबें सराहने रह लिए सो गए, कोई नहीं एक दो किताब इससे ज़्यादा कोई पढ़ते नहीं, मगर कुरान मजीद कितने बार पढ़े 50 दौर कर दिया, तू कितना करा 30 दौर कर दिया, तू कितना करा 40 दौर किया, तू कितना किया 50, अरे ये कैसा किया, ये कुरान का है मौजज़ा है, और ऐसा पढ़ता उर्दू पढ़ने तकलीफ अरबी पढ़ रहा है, ये कुरान का एजाज, कुरान का एजाज, और मौला उसमें इतने फ़ायदे रख दिए कि कुरान पढ़ा तो सवाब, कुरान को देखा तो सवाब, कुरान को प्यार भरी नजरों से देखा तो सवाब, बोसा दिया तो सवाब, समझ में आया, कुरान मजीद का एजाज। तो अर्ज़ कर रहा था कि कुरान शरीफ पढ़ लें, अगर जो नहीं पढ़ सकते वो एक मौका बनाएं आप लोग कि लॉकडाउन के बाद इतने लोग आ जाओ इंशाल्लाह एक आधा एक घंटा बैठेंगे पढ़ लेंगे कुरान शरीफ इंशाल्लाह, हफ्ते में कुछ चाहे दो चार दिन निकालो आसानी से कुरान शरीफ पढ़ लेंगे, पूरा कुरान पढ़ लेंगे इंशाल्लाह कुरान शरीफ पढ़ें, अगर नहीं है याद है तो खुल हो अल्लाह पढ़ लें, मेरे आका ने फरमाया जो 3 बार खुल पढ़ लेगा वो कुरान का सवाब हो जाएगा, मगर ये किसके लिए, जिसको याद नहीं है ना उसके लिए, और जो दिन भर कुरान पढ़ता है रात में भी थोड़ा कुरान पढ़ना चाहता है तो उसके लिए, बाज लोग जो है अब तो कुरान का पूरा सवाब हो गया गैब साहब बोले नहीं 3 बार पढ़ लेंगे ये कुरान 3 बार पढ़ लेंगे 2 कुरान 3 बार मिल जाएगा सवाब, मगर आप पर जो है पूछ बाकी रहेगी कुरान पढ़ने की, कुरान पढ़ना तो 3 खुलवात पढ़ लेंगे, सूरह इखलास पढ़ लेंगे तो जो कुरान, तो आप सूरह इखलास पढ़िए, जितने सूरह याद हैं उतने पढ़िए, दरूद शरीफ पढ़िए, समझ में आया, और रोज़े रखिएगा,
ये 10 दिन जो है आप इन कामों में गुजारें और याद हुसैन को दिल से जाने ना दीजिए, एहसान मोहम्मद को दिल से जाने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है भूलने की कोशिश ना करें। समझ में आया? तो ये चीज़ याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर दूसरी सोहबत में हम बात करेंगे इंशाल्लाह। तो मेरे आका ने फरमाया कि इल्लल मवद्दत फिल खुरबा, मेरे खराबत दारों से मोहब्बत रखो, इनसे मोहब्बत अगर रखेंगे तो नकदे दम बिगड़ी बनेगी, इनसे अदावत करोगे बहुत जल्द देख लोगे, अहले बैत से अगर दुश्मनी करोगे मुसीबत भी मालूम होगी, और इनसे मोहब्बत अगर करेंगे तो खाली नहीं जाएगा। तो लिहाजा मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि ये 10 दिन और इनकी बातें जो हैं ना खराफात कहते जो हैं हमारे पास कि इसमें चले गए आप, पंजे में चले गए, वो बाजा बजा रहे हैं, और 7 खन को जो है मौज़ा के आलम आ गए, वो 8 खन को जो है कोई आलम आ गए, ये सब चीज़ें इस्लाम में नहीं हैं। लिहाजा बाज़ लोगों को अगर बुरी लगती हैं तो मैं उनसे माफ़ी भी नहीं मांगूंगा, जो बात गलत है वो गलत है, गलत बोल रहा हूँ, फिर माफ़ी क्या मांगूँ मैं उनसे, माफ़ करो बोलने की बात नहीं, गलत है, समझ में? आप मुझे मत माफ़ करो, मैं आपको माफ़ नहीं करूँगा, क्योंकि ये काम है ना गलत काम, जो गलत काम है गलत काम, माफ़ी नहीं मांगते, नो माफ़ी, समझ में? आप छोड़ दो ये पंजों के पास जाने, हम तो पंजे नहीं बिठाते, पंजों के पास जाते हैं, और पंजों के पास जाने से ही वो पंजे बिठा रहे हैं, तुम पंजों को जाना बंद कर दो, पंजे बंद हो जाएंगे। अब आपका हुजूम पंजों के पास है, तकादर साहब टोपी वोपी पहन के, नई टोपी बच्चों की कहाँ, इसको छिल्ले के बच्चे की जो टोपी लेके पहन के जाए खड़े हो, बोले क्या है तो पंजा देख रहे हैं, तो अब वो क्या करेगा, अभी पंजा बताएगा। तो लिहाजा मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि ये गम हुसैन नहीं है, ये अलम ये कर बर्दारी अलम रखना, और फिर उस दिन जो है आग में नाचना, फिर गालियाँ देना, पटाखे फोड़ना, आफ्ताबगिरी चलाना, और आफ्ताबगिरी सिर्फ एक पंजे पे ही होना, सोने का पंजा जो है उसी पे होना, पीतल के पंजे पे नहीं होना, ये सब कहाँ की बातें, कहीं आप नहीं बता सकते, अगर बता सकते हैं तो आप लाइए मुझे बताइए, आप गौसे पाक को मानते हैं कि नहीं मानते हैं, अगर आपके पास है तो ला के बताइए, कल मैं ऐसा पंजा रखूँगा फिर सारी हिंदुस्तान में मशहूर हो जाना पंजा, इतना बड़ा पंजा पूरे मद्रास में नहीं, हिंदुस्तान में इतना बड़ा पंजा, चैलेंज मेरा, अगर आप बता देंगे, गौसे आजम अगर पंजा रखे थे, गौसे आजम से बढ़ के कोई चाहने वाला है, गरीब नवाज अगर पंजा रखे बता दे कोई मुझे, नहीं ना रखे ना, नहीं ये गरीब नवाज नहीं, वो अब के लोग हैं वो रख लेते हैं, मगर गरीब नवाज ने पंजा नहीं रखा, जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह अन्हु पंजा नहीं रखा, सिद्दीक़ सिख्ती ने पंजा नहीं रखा, मारूफ़ करकी ने पंजा नहीं रखा, दाऊद ताई ने पंजा नहीं रखा, हबीब आजमी ने, किसी ने नहीं रखा मेरे भाई, हमारे पीर व मुर्शिद ने नहीं रखा, नूरी शाह साहब मेरे दादा पीर आका रज़ी अल्लाह तआला ने नहीं रखा, गौसी शाह साहब ने नहीं रखा, अभी हम क्यों माने, समझ में आया? मगर ये मोहब्बत से करते हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये गुस्ताखान हुसैन है, नहीं, ये नादान नादानी में कर रहे हैं, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। तो इन चीज़ों से अपने आप को बचाएं, और मुहर्रम का जो ऐसे एहतराम करना है एहतराम करें, और अपना सारा वक्त जो है नेकियों में लगाएं, खैरात करते रहें। हज़रत इमाम बास कमीने कहते हैं कि इमाम हुसैन के नाम पे कुछ खिलाएं खैरात करेंगे तो भी इससे कुछ ताल्लुक़ नहीं है, ये दुश्मनान हुसैन यजीदियों की बातें हैं, ये बराबर खिलाइए बराबर ईसाल कीजिए, कैसे कहता है कि जो है ये हुसैन के कोई ताल्लुक़ नहीं है, इसे अगर खिलाएंगे तो कुछ पहुँचे, ईसाल उस दिन नहीं होता, बोल कैसे बताएगा। खैर अब उस तरफ हमें जाना नहीं है, हमको उनसे लेना नहीं है, और ये जो पंजे रखने वाले लोग हैं ये हमारे भाई हैं, सब हमारे भाई हैं, भूल हो गई उनसे, समझ में? तो उनको बता देना कोई इसकी बात नहीं, भूल इंसान से होती है, नमाज में इमाम साहब भूल किए पीछे से लुकमा देते ना, हाँ इमाम साहब को लुकमा नहीं देना, नहीं नहीं देता पीछे लुकमा, 2-3 वक्त हाफिज साहब पढ़ते हैं, क्या कहते सर, नहीं नहीं इन लजी इन जो 3 वक्त तक देते पीछे लुकमा देते, लुकमा कहाँ देते, देखो 10 रुपये देते यहाँ देते वहाँ देते, हम नमाज में लुकमा देते हैं, लुकमा ले लो पैदा देते देते नहीं देते, बड़े हाफिज साहब क्यों लुकमा लेना पड़ता है, तो अब ये लुकमा देते हैं इनको, किनको, ये हमारे ही लोग, ये पंजे उंजे जो बिठाते ना, आशिकान रसूल आशिकान हुसैन, मगर जो है जोश में होश खो दे रहे हैं, जोश में होश खो दे, ऐसा काम करो जो यार को पसंद हो,
ऐसी अदा अपनाओ जिससे यार राजी रहे, वो जिससे नाराज हो वो काम कभी ना करें, तुमको पसंद आएगा। एक साहब आज से 25 बरस पहले शायद अमजद भरवी थे उस वक्त पे, मैं तकरीर करके वापस हो रहा था, बोले कि मौलाना रुकिए आप, क्या है, हम तुम्हारे बाबा को सुने, हम तुमको सुने, तुम्हारे भाई को सुने, सबको सुने, हम तुम लोग को ही सुनते, किसी और को नहीं सुनते, आज तुमने हमारा दिल तोड़ दिया। बोले क्या हुआ भाई, क्या हो गया, आपने पंजों के खिलाफ बोल दिया। मैंने कहा भाई बराबर बोल रहा हूँ मैं, नहीं नहीं आपने, अब अमजद साहब आके मिला, छोड़ो ये मेरे भाई हैं, ये पंजे वाला हमारा है, हम उससे लिपट जाते हैं, वो आशिक है वो, मगर जोश में होश खो दिया उसको। मैं बोला नहीं नहीं आप, मैंने आप गलत, मैं बोला नहीं मैं सही पर हूँ, नहीं आप बोले सो गलती, नहीं मैं गलती, मैं सही, आप जो करना करो मैं सही, आप कर रहे हैं गलत गलत, आप इसे भोले भाले आदमी थे। तो खैर अर्ज़े कर रहा था, इन दिनों में आप नमाज़ों में गुजारिए, नेकियों में गुजारिएगा, और जो है अपने बच्चों को सवाने कर्बला इमाम हुसैन के वाक़यात सुनाइए, अहले बैत की मोहब्बत कैसी करना ये सिखाइए। और मेरी गुजारिश है कि टीवी को ज़रा, पिक्चर वगैरह को ज़रा फुर्सत दे दीजिए, ख़ासकर मुहर्रम के वो आशूरे के दिन तो टीवियाँ अगर बंद हो जाएँ तो मैं कहूँगा कि बहुत अच्छा होगा। आशूरे के दिन भी टीवी चल रही है, पिक्चर चल रहा है घर में, नहीं उन्हें कौन कि मोदी गया अमित शाह गया, उसकी ज़रूरत नहीं, हम ना वो आएगा जाएगा, हमको उससे वास्ता नहीं, तुम्हारा काम क्या है बस वो करो। अल्लाह करे कि मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ परवरदिगारा ये मुहर्रम के महीने की फजीलत और मौला इसके क्या एहतराम हमें सिखा दे मेरे मालिक, मौला इसके गुजारने के तरीक़े से हमें गुजारने का मौका अता फरमा। परवरदिगारा मेरे तमाम पीर भाइयों को कोरोना वबा से महफूज रख मेरे मालिक, तमाम मुसलमानों को कोरोना वबा से महफूज रख, और मुस्लिम दुश्मन क़ुव्वतों की वबा से भी महफूज रख। परवरदिगारा मुसलमानों के जानों माल की हिफाजत फरमा, मेरे मौला हम तमाम से तू राज़ी हो जा। मौला मेरे तमाम बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमा, मौला हमारे जितने बीमार हैं उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा, जितनी मेरी बेटियां अनभियाई हैं उनके नसीबे अच्छे फरमा दे, और जो ब्याही जा चुकी इनकी ज़िंदगियां खुशियों के साथ गुजार, जिनकी गोदें खाली उनकी गोदों को भर दे। मालिक तेरी मोहब्बत में जिला, तेरे हबीब की मोहब्बत में जिला, तेरे औलिया की मोहब्बत में जिला, तेरे तेरे हबीब तेरे औलिया की मोहब्बत में मार, तेरे तेरे हबीब तेरे औलिया के दीवानों में हमारा हशर फरमा। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नमाज नमाज सलाम।